Narsimaha, creation is in Narsimaha, creation's breeze. ବର୍ତ୍ତମାନର ବଡ଼ ଖବର ରାଜ୍ୟରେ ଆସନ୍ତା 4 ଦିନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା ପାଣିପାଗ କେନ୍ଦ୍ର ପକ୍ଷରୁ ସତର୍କ ସୂଚନା ଜାରି ଆଜିଠୁ ପ୍ରବଳ ବର୍ଷିବ। ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ମୁଁ ଶକ୍ତି ଆଉ ଆପଣ ଦେଖୁଛନ୍ତି ନରସିଂହା କ୍ରିଏସନ୍ସ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟ। ତେବେ ଏହାକୁ ନେଇ କ'ଣ ରହିଛି ଡିଟେଲ୍ସ ଇନଫର୍ମେସନ୍ ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓରେ ଆପଣମାନେ ଜାଣିପାରିବେ। ତେବେ ଆପଣମାନେ ଜାଣିବା ପାଇଁ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଶେଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଦେଖନ୍ତୁ। ତା ପୂର୍ବରୁ ଏହି ଭିଡ଼ିଓ ଗୋଟେ ଲାଇକ୍ କରନ୍ତୁ, ଯଦି ପାରୁଛନ୍ତି ଆପଣଙ୍କର ସାଙ୍ଗସାଥୀମାନଙ୍କୁ ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ସେୟାର କରିନିଅନ୍ତୁ। जदि फ्रेंड्स आपने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुंत पूर्व केबे भी आमर ये चैनल को सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता। तेज गत 24 घंटे राज्य में रातिर तापमात्रा वृद्धि पाई प्राय समस्त स्थान में सर्वनिम्न तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री पर्यंत अधिक रही। भुवनेश्वर में सर्वनिम्न तापमात्रा एवं 22 डिग्री रही जहाँकि स्वाभाविक ठारू 2 ରୁ 3 डिग्री पर्यंत अधिक। राज्य को बर्तमान पूर्व दिगरू जलीय बाष्पूर्ण वायु प्रभावित होउछि। यह प्रभाव में राज्य में आसंता 4 दिन पर्यंत विभिन्न स्थान में हाल्कारु मध्यम धरणर वर्षा हेबार संभावना रही। अन्य पक्षरे किछि जिले में प्रबल वर्षा हो पारे। एथिसह राज्य में एवं पारदर स्तर खसिबार संभावना नहीं। 4 दिन पर वर्षा कमिले शीत प्रवेश करियो बोली आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु कहुଯାଇଛି। तेबे पूर्वा पवन प्रभाव में आसंता 3 ରୁ 4 दिन पर्यंत राज्य में वर्षा हेबार संभावना रही। आज और आसंता काली किछि स्थान में वर्षा हो पारे। यासह आज रातिरु वर्षा बढ़ी पारे। यासह 24 तारिख दिन उपकूल ओडिशा समेत केन्दुझर, मयूरभंज, कंधमाल, कलाहांडी, रायगड़ा, नवरंगपुर, कोरापुट, मालकानगिरी आदि अंचल में वर्षा हेब। 25 तारिख दिन विशेष भाव दक्षिण उपकूल ओडिशार किछि अंचल में वर्षा सह रायगड़ा, कोरापुट और मालकानगिरी में विशेष वर्षार संभावना रही। भुवनेश्वर और कटक में आज पाग मेघुआ रही। एथिसह किछि स्थान में हल्का वर्षार भी संभावना रही। एवं राज्यर पाग मेघुआ रहिबो। आज राति किछि जिले में वर्षा हेब फल शीत बढ़िबार संभावना नहीं। किछि स्थान में रातिर तापमात्रा वृद्धि पाई पारे। 4 दिन पर धीरे धीरे राज्य में पारद खसिब और शीत आरंभ हेब बोली केन्द्र कहिछि। तेबे एथिला वर्तमान पाणीपाग को नहीं ताजा लाटेस्ट अपडेट रिपोर्ट आगको कौन रहिबो अधिक डिटेल्स इनफॉरमेशन आपण माने सर्वप्रथमे जानि परिबे। तेबे आपण माने जानिबा पई हमर चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आगामी एक नुआ भिडियो रे। से पर्यंत थैंक यू, टेक केयर, जय जगन्नाथ, जय भारत।